हेलो दोस्तों, ये हमारे इरफान भाई आए हैं और हमने इन्हें एक वॉशिंग मशीन पहले दी थी और अब ये जो है एक दूसरी वॉशिंग मशीन और लेने के लिए आए हैं। इरफान भाई, अब किसके लिए ले रहे हो आप ये ये वॉशिंग सांडू मशीन? के लिए ले रहे थे हम। सांडू के लिए ले रहे हैं। एक मशीन इससे पहले हमने अपने लिए ली थी। अच्छा तो उसके जो है ये हमें इनाम मिला था, उसके साथ में गिफ्ट मिला था। अच्छा। इसके साथ में बताइए क्या इनाम है हमारे साथ? हमने जो है इरफान भाई का लकी ड्रा निकाला था पहली वाली वॉशिंग मशीन का, तो उस पर जो है इरफान भाई का इन्वर्टर बैटरा निकला है और अब जो है कि इरफान भाई को इन्वर्टर बैटरा दिया जा रहा है इस वाली वॉशिंग मशीन के साथ में। और जो कोई भाई भी अगर हमसे वॉशिंग मशीन या फ्रिज वगैरह लेता है कैश या फाइनेंस कराता है तो अपना लकी ड्रा कूपन जरूर डलवाए।